हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सभी लोग। आपका स्वागत है शिवम टेक्निकल चैनल में। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने फ़ोन के किसी भी चीज़ पर टच करते ही आवाज़ कैसे आए। जैसे कि अभी मेरा आ रहा है। तो फ्रेंड्स, अभी आवाज़ आने के लिए पहले आपको अपनी सेटिंग को ओपन करना होगा। उससे पहले आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर करना ना भूलिए। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, पहले आपको अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना होगा। मेरा फ़ोन है Redmi 7। तो पहले आपको जो भी फ़ोन होगा आपको यहाँ पे जाना होगा। यहाँ पे आपको दिखाता होगा, यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पे जाना होगा आपको। और उसके बाद आपको स्क्रॉल करना होगा और आपको यहाँ पे लिख रहेगा रिटर्न टैब। तो इस पे नहीं क्लिक करना है, आपको क्लिक करना है एडिशनल सेटिंग्स पे। इस पे जाने के बाद आपको यहाँ पे दिख रहा होगा टैप साउंड, तो इसको ऑन कर देना है फ्रेंड्स। ऑफ़ कर दिया तो साउंड नहीं आएगा। अगर इस पे जाके ऑन कर देंगे आप तो साउंड आने लग जाएगा। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।